मैकेनिक दोस्तों आपके पास भी प्रॉब्लम लेके आती है, चैन चलते में कट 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 सी आवाज़ कर रही हो, तो मैकेनिक दोस्तों आप भी इसमें लॉक ही चेक करें। देख सकते हैं लॉक की हालत था, लॉक किस तरीके से टूट चुका है। मैकेनिक दोस्तों देख सकते हैं, मैंने देखा एक तो इसकी कड़ी ये निकल के ही बाहर आ गई। मैकेनिक दोस्तों चलते में कट कट सी आवाज़ आ रही थी। आपके पास भी प्रॉब्लम लेके आती है आवाज़ चलते में कर रही हो चैन, तो इसमें ही आप भी लॉक चेक करें। चलिए लॉक डाल देंगे, इसमें आवाज़ बंद हो जाएगी।